भाई, मुझे वैसे एडी साहब ने कहा था कि ये जो पोर्ट है ना, इसके अंदर कोई टांके लगे होते हैं, कि वो कोई टांकों का इशू है। तो मैं तो फिर आपके अलावा किसी को हार्डवेयर का दिखाता नहीं हूँ। कोई टांके का इशू नहीं है, कन्फर्म है हाँ, मैम। ये तसल्ली कर लीजिएगा, क्योंकि बार बार एक चीज़ उठाई नहीं जाती, ये अंदर से इशू हो, ये उसका तार भैया ठीक, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, मेहरबानी। ठीक है जी। इसमें अगर टाइम लगेगा तो मंडे को ले लें। काम तो नहीं है लेकिन लैपटॉप का भी पूछना था जो आपको अडाप्टर तो उसका मैंने ब्रांडेड का जेन्युइन मंगवा लिया है, केबल वगैरह सब कुछ। बैटरी का आपने कंफर्म नहीं किया, जी वो क्योंकि महंगी आइटम है। बैटरी अभी हम सोच रहे थे कि नहीं करवाएं, क्योंकि अभी हमें वो इतना खास ज़रूरत नहीं है। फिर अडाप्टर सिर्फ उसी पे यूज़ करें। बैटरी की ज़रूरत उस सूरत में होती है ना कि हमने पोर्टेबल रखा है, कहीं उठा के लेके जाना है। वो अभी एक्स्ट्रा था तो इसलिए वाले